वही तो है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को नर्म किया, तो उसकी राहों में चलो फिरो और अल्लाह का दिया हुआ रिज्क खाओ, और तुमको उसी के पास कब्रों से निकल कर जाना है। अअमिनतुम मन फिस्समाइ अन यख्सिफ बिकुमुल अर्द फइज़ा हिय तमूर। क्या तुम उससे जो आसमान में है बेखौफ हो कि तुमको जमीन में धंसा दे और वो उस वक्त हरकत करने लगे